फेलिसिया को अंडे लेके हुए पूरे 2 हफ्ते हो चुका है एंड इट इज एक्सपेक्टेड दैट इन अनदर 2 weeks दे विल हैच। अभी ये पूरे दिन रात इन्हीं के ऊपर बैठे रहते हैं और दिन में 1 या 2 बार उठती है खाने के लिए। उम्मीद रखता हूँ आफ्टर 28 days cycles some turkey poults will be hatched।